Hello students, welcome back. I am going to discuss chapter Nature and Significance of Management, topic Levels of Management. There are three levels of management. First, top level, second, middle level, third, lower level or operational level. Levels of management. Management is a group activity. Hence, different members are given different activity with necessary authority and responsibility which form the level of मैनेजमेंट एक ग्रुप एक्टिविटी है। मैनेजमेंट में मेंबर्स को अलग अलग एक्टिविटीज संभालना होता है। इन एक्टिविटी को पूरा करने के लिए मेंबर को अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है जो उनके लेवल ऑफ मैनेजमेंट को बताती है। Levels of management. First, top level management. Second, middle level management. Third, lower level management. टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट सबसे सीनियर मेंबर जो एग्जीक्यूट करते हैं टास्क को एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए उनको मिला के बनता है। टॉप लेवल मैनेजमेंट में मैनेजिंग डायरेक्टर, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, चीफ ऑपरेशन ऑफिसर, चीफ फाइनेंस ऑफिसर, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, जनरल मैनेजर जैसे लोग आते हैं। ये लोगों को लीड करते हैं और डायरेक्ट करते हैं सही काम करने की तरफ। टॉप लेवल मैनेजमेंट के पास सबसे ज़्यादा अथॉरिटी और अकाउंटेबिलिटी होती है। मिडिल लेवल मैनेजमेंट में परचेजेस मैनेजर, सेल्स मैनेजर, प्रोडक्शन मैनेजर, फाइनेंस मैनेजर, मार्केटिंग मैनेजर, पर्सनल मैनेजर जैसे लोग आते हैं। ये लोग रिस्पॉन्सिबल होते हैं उन प्लान और पॉलिसी को एग्जीक्यूट करने के लिए जो प्लान टॉप लेवल मैनेजमेंट ने बनाई है। लोअर लेवल मैनेजमेंट में सुपरवाइज़र, फॉरमैन, सुपरिटेंडेंट, सेक्शन ऑफिसर जैसे लोग आते हैं। लोअर लेवल मैनेजमेंट वर्कर और एम्प्लॉय को गाइडलाइन प्रोवाइड करते हैं।